फ्रिज के ऊपर 4 चीजें भूलकर भी ना रखें। हो सकता है भारी नुकसान जानने से पहले आप लोग इस भक्ति वाले चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर 1, फ्रिज को हमेशा दीवार से कम 1 फीट की दूरी पर रखना चाहिए। नंबर 2, घर में सुख शांति बनाए रखने के लिए फ्रिज को हमेशा पश्चिम दिशा में ही रखें। नंबर 3, फ्रिज के ऊपर दवाइयां ना रखें। फ्रिज के ऊपर दवाइयों को रखने से उनका असर खत्म हो जाता है। नंबर 4, बहुत से लोगों की आदत होती है कि वह अपने फ्रिज पर पैसे आदि रख देते हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार धन और सोना आदि कभी भी फ्रिज के ऊपर नहीं रखना चाहिए।